ਅਸੀਂ ਬਚਪਨ 'ਚ ਇਕੱਠੇ ਸੀ ਚਾਰ ਭਰਾ ਦੋ ਤੋਂ ਹੁਣ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਕਿਸ਼ਨ ਵੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਹੋਈ ਲੇਕਿਨ ਕਿਸ਼ਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੜੀ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤੀ ਲੇਕਿਨ ਹਿੰਮਤ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹਾਰੀ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਆਚਾਰ ਵਿਹਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਉਹਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਗੱਲ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਰਕਲ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ ਕੰਮ ਸਫਾਈ ਨਾਲ ਕਰਦਾ ਗਿਆ ਹੌਲੀ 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 ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੀ ਉਹ ਅੱਛੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਖਾਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬੜੀ ਹਿਊਮਿਲਿਟੀ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਿੰਪਲਿਸਿਟੀ ਸੀ ਕਦੀ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਉੱਚਾ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਸਿੰਪਲ ਲਿਵਿੰਗ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਹਦਾ ਪਹਿਨਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜਤਾ ਪਜਾਮਾ ਹੀ ਸੀਗਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਉਹ ਹੀ ਪਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬੜਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਗਾਈਆਂ ਦਾ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਉਹਦੀ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਨਾ ਜੀ ਸਾਡੀ ਗਾਂ ਸੀ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਯਾਦ ਹੈ 10-15 ਸੂਏ ਸੂ ਗਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਗਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਦੇਣਾ ਬੰਦ ਕਰਤਾ ਉਹਨੇ ਗਾਂ ਆਪਣੇ ਉੱਥੇ ਫੈਕਟਰੀ 'ਚ ਰੱਖ ਲਈ ਪੱਠੇ ਲਿਆਣੇ ਆਣੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਧਾਰਮਿਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀਗਾ ਕਿ ਗਾਈ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪਰ ਉਹਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਸੀਗਾ ਵੀ ਗਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਬੜੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਇਆ ਇਹਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਦਾ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਐਟੀਚਿਊਡ ਸੀਗਾ ਕਿ ਭਲਾ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸੋ ਆਪੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੀਗਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣਾ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਮਝਦਾ ਪਿਓ ਵਾਂਗਰ ਸਮਝਦਾ ਸੀ ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮਿਲਣਾ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਪੈਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਪੈਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਫਰਕ ਸਿਰਫ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਉਮਰ ਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਦੋਸਤ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸਤ ਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਮਨ 'ਚ ਕਿਉਂ ਸੀ ਐਸਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਚਾਨਕ ਵਿਛੜ ਗਿਆ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਹੁੰਦਾ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਔਰ 10-15 ਦਿਨ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਵੀ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਉਮੀਦ ਸੀ ਕਿ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਲੇਕਿਨ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਮਾਨਦਾਰ ਅਤੇ ਸੱਚੀ ਸੁੱਚੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਕੁੰਦਰਾ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਆਪਣੇ ਸਵਾਸਾਂ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਨੂੰ ਖਰਚਦੇ ਹੋਏ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਬਿਰਾਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਧਾਰਮਿਕ ਸਮਾਗਮ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੂਹ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀਪਿਕਾ ਚਾਂਡੇ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਚਾਂਡੇ ਪੂਜਾ ਪੁੱਚਰ ਪੰਕਜ ਪੁੱਚਰ ਰੀਆ ਕੁੰਦਰਾ ਪੰਕਜ ਕੁੰਦਰਾ ਅਭੇ ਕੁੰਦਰਾ ਪਰੀ ਕਰਨ ਵੰਸ਼ ਜਾਨਵੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੂਹ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਕੇਸ਼ਵ ਮੰਦਿਰ ਨਵੀਂ ਆਬਾਦੀ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵਿਖੇ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਜੀਵਨ ਅਤੇ ਮੌਤ ਦੀਆਂ ਸੱਚਾਈਆਂ ਬਾਰੇ ਚਾਨਣਾ ਪਾਇਆ ਅਤੇ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰਸਾਏ ਮਾਰਗ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਕੁੰਦਰਾ ਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਪਿਤਾ ਸ਼੍ਰੀ ਆਤਮਾ ਰਾਮ ਕੁੰਦਰਾ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਮਾਤਾ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਮਾਇਆ ਦੇਵੀ ਜੀ ਦੀ ਕੁੱਖੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿਖੇ 25 ਨਵੰਬਰ 1944 ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਆਪ ਜੀ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁਗੜ ਸਿਆਣੇ ਅਤੇ ਹੋਣਹਾਰ ਪ੍ਰਤਿਭਾ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਨ ਆਪਣੀ 10ਵੀਂ ਤੱਕ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਉਪਰੰਤ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਮਕੈਨੀਕਲ ਵਿੱਚ ITI ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪ ਜੀ ਇੱਕ ਫੈਕਟਰੀ ਵਿੱਚ ਜੌਬ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣੇ ਹਰ ਕੰਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਲਗਨ ਅਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਸਨ 1969 ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਟਿਊਬਵੈਲ ਫਿਟਿੰਗ ਦੀ ਆਪਣੀ ਫੈਕਟਰੀ ਲਗਾਈ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪੌੜੀ ਦਰ ਪੌੜੀ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਗਏ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸੋਨਾਲੀਕਾ ਦੇ ਸਪੇਅਰ ਪਾਰਟਸ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਰੀਤੂ ਕੁੰਦਰਾ ਜੀ ਹੁਣਾਂ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਵਿਆਹ ਉਪਰੰਤ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪਰਿਵਾਰਕ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬਾਖੂਬੀ ਨਿਭਾਇਆ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਘਰ 2 ਬੇਟੀਆਂ ਦੀਪਿਕਾ ਅਤੇ ਪੂਜਾ ਅਤੇ ਬੇਟੇ ਪੰਕਜ ਨੇ ਜਨਮ ਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੂਬ ਚੰਗੇ ਸੰਸਕਾਰ ਦਿੱਤੇ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਲਿਖਾਇਆ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਚੰਗੇ ਨਾਗਰਿਕ ਬਣਾਇਆ ਅੱਜ ਆਪ ਜੀ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀਪਿਕਾ ਅਤੇ ਪੂਜਾ ਆਪਣੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰੀ ਸੁਖੀ ਵਿਆਹਤਾ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਬੇਟੇ ਪੰਕਜ ਕੁੰਦਰਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ 4 ਚੰਨ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਨ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁੰਦਰਾ ਜੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਘਰ ਪ੍ਰਤੀ ਸੱਚੇ ਸ਼ਰਧਾਵਾਨ ਸਨ ਗਰੀਬਾਂ ਅਤੇ ਦੀਨ ਦੁਖੀਆਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਆਪ ਜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਨੋ ਮਨੋ ਅਤੇ ਤਨੋ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਸ਼੍ਰੀ ਕੁੰਦਰਾ ਜੀ ਹੱਥੀਂ ਕਿਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਸਨ
ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੀ ਪੂਜਾ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪਰਮ ਧਰਮ ਸਮਝਦੇ ਸਨ। ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿੱਠੇ ਅਤੇ ਮਿਲਾਪੜੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਨ ਅਤੇ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਹੀ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸਮੁੱਚਾ ਪਰਿਵਾਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸਮੁੱਚਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭਾਣੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨੇਕ ਹਨ, ਸੰਸਕਾਰੀ ਹਨ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਸ਼ਲਾਘਾਯੋਗ ਸਥਾਨ ਰੱਖਦੇ ਹਨ। जिसकी वाणी पर, जुबान पर भगवान कृष्ण का, केशव का, माधव का मंगल में नाम रहता है, उसके करोड़ों महापाप शीघ्र ही नष्ट हो जाते। मरते समय पुत्र को बुलाने पर भगवान का नाम लेता हुआ अजामिल, जो कि बहुत पापी था, तो वेद ही कहकर उसको चला गया, जबकि नारायण उसके बेटे का नाम था। जो श्रद्धा से मेरा अर्थात भगवान श्री कृष्ण का, केशव का नाम लेता है, तो उसका तो क्या ही कहना। जैसे बिना इच्छा के छुआ हुआ आग जला देता है, ऐसे ही दुष्ट चित्त पापियों से किया हुआ ध्यान, स्मरण और जाप मेरा नाम श्री हरि का नाम पापों को जला देता है। हे पक्षीराज, भगवान नारायण के नाम में पाप नष्ट करने की जितनी शक्ति है, पापी मनुष्य में इतने पाप करने की समर्थता नहीं है। इसलिए दूतों से जमराज कहा करते हैं कि नास्तिक मनुष्य को जहां पर लाओ, नास्तिक हो जिसने परमात्मा का नाम पूरे जीवन में एक बार भी नहीं लिया, जिसने कोई दान का काम नहीं किया, जिसने कभी कोई पुण्य का काम नहीं किया, जिसने कोई घर आए तो मेहमान के लिए मान सम्मान नहीं किया, ऐसे मनुष्य जो नास्तिक है, माता पिता की सेवा से विमुख हुए, केवल वही और केवल वही नरक के भागी हैं, उनको ही जहां पर जिन्होंने भूल कर भी जाने और अनजाने में एक बार भी मेरा नाम या मेरे अवतारों का नाम जैसे अच्युत, केशव, राम, श्री नारायण, श्री कृष्ण, श्री दामोदर, श्री वासुदेव, श्री हरि, श्री धर, श्री माधव, श्री गोपी वल्लभ, जानकी नायक, श्री रामचंद्र को भजते हैं, उनको आप दूर से ही प्यार। हे दूतो, कमल नयन वसुदेव, श्री विष्णु, धरनी तल, शंख चक्र पाणि, बल शरण, ऐसा उच्चारण करते हैं, ऐसा नाम लेते हैं, उन पाप रहे मनुष्यों को दूर से ही प्यार। जिन्होंने मेरा नाम ले लिया, उच्चारण कर लिया, उनके सब पाप नष्ट हो गए, वे पाप से रहित हो, दुख से संसार में आता है और चला जाता है। केवल धर्म ही उसके साथ जाता है। कैसा पुत्र, स्त्री, भाई बहन और श्री, ये सब अमित्य हैं। अमित्य मतलब घर रहे, पल पल एक एक सेकंड ये शरीर, ये आयु कम हो गई, जब तक ये भाई और माता पिता है मनुष्य, जब तक मनुष्य जीवित है तब तक ये संबंध भी, मरने के बाद क्षण मात्र से ही स्नेह निवृत्त हो जाता है, आत्मा आत्मा में चली जाती है। ये बार बार जानना चाहिए कि जीते हुए ही ये विचार करे कि मरने के बाद कौन दे, ऐसा जानकर अपने हाथ से ही सब दान करे। जीवन सदा नहीं रहने वाला,
ये सांसे कब बंद हो जाए इसका कोई पता नहीं। इसलिए पीछे से कोई ना करेगा ऐसा नहीं, लकड़ी कंकर पत्थर के समान मरे हुए शरीर को इस पृथ्वी पर छोड़कर भाई बंधु आदि सब मुंह मोड़कर चले आए तो क्या साथ आएगा? धर्म किया हुआ अच्छा और बुरा केवल धर्म ही साथ जाता है, पैसा तो घर में ही साथ छोड़ देता है, भाई आदि सब शमशान चलाता है, किया हुआ शुभ और अशुभ कर्म साथ लेता है, शरीर तो अग्नि में जल जाता है, किया हुआ कर्म साथ लेता है, मनुष्य जैसा शुभ और अशुभ कर्म करता है वैसा ही सर्वत्र होता है, जीते जी भी और मरने के बाद। इस दुख से भरे संसार काल में कोई किसी का नहीं, कर्म के सब समान है, कर्म का संचय होने पर चले जाते माता पिता पुत्र भाई बंधु का मिलना है, पौषाला शरीर में आने जाने वाले जो पानी पीने के लिए आते हैं ऐसे जीवों के समान समझने चाहिए। हे करुण, किसके पुत्र किसके पौत्र किसकी स्त्री किसका कैसा, संसार में कोई किसी का नहीं। इसलिए जो दान आदि करना हो जो कर्म करना हो वो अपने हाथ से निश्चय ही है, जब तक पैसा अपने अधीन है तभी दान के लिए या अच्छे कार्य के लिए दया आया जा सकता है। जब दूसरे के अधीन पैसा हो जाए ये शरीर हो जाए फिर कुछ विचार ना कर, पिछले जन्मों के अच्छे कर्म होने के कारण इस जीवन में इस जन्म में हमें बहुत सारा पैसा मिला मान सम्मान मिला, इसलिए विचार कर धर्म अर्थ धाम देना चाहिए। धर्म से धन होता है, धर्म से कामना पूर्ण होती है, धर्म से ही मोक्ष होता है, सदा से ही धर्म दान किया जा सकता है ना कि बहुत से धन शुरू से। जिनके पास पैसा नहीं वह मुनि लोग भी सदा से फल पत्र फूल आदि से भगवान का पूजन करती है सदा से नाम लेते हैं वे भी मोक्ष को प्राप्त हो जाते। आखिरी समय में जो दान लाया जाता है उस धर्मात्मा पुत्र की देवता भी पूजन करते हैं। जो पुत्र माता पिता के निमित्त दान देता है पुत्र पौत्र पर पौत्र तक अपने कुल को दान देता है। हे करुण, जो पुत्र अपने पिता के हाथ से दान दिलाता है उसको सौ गुना फल उसको प्राप्त। एक रुपये का दान करोगे तो 100 भगवान के खाते में जाता है, और जो पुत्र अपनी माता के हाथ से दान लाता है उसका फल 1000 गुना, पिता के हाथ से दान लाने का 100 गुना, माता के हाथ से दान लाने का 1000 गुना, और जो अपनी बहन के हाथ से दान लाता है उसका फल 10000 गुना, और जो भाई अपने भाई के लिए दान देता है या भाई के हाथ से दान करवाता है उसका फल तो अनगिनत है, अच्छे फल अच्छे उसका वो फल भगवान ने कहा अतुल्य है, हर जन्म में उसको उसका फल मिलता है। पिता के हाथ से दान कराने से 100 गुना, माता के हाथ से दान कराने से 1000 गुना, बहन के हाथ से दान कराने से 10000 गुना, और भाई के हाथ से दान कराने से अनगिनत
देने वाले को, कराने वाले को कभी भी कोई भी जानना मरने के बाद जीवित भी नहीं भुगतनी पड़ती। हे करुण, जो लोग कैसा होने के बावजूद भी ऐसा विचार करते हैं कि ये सब व्यर्थ की बातें हैं, वे मूर्ख हैं, नरक के भागी हैं। हे करुण, ये दान का महत्व है, शरीर चलाए माना, इस पर अधिक विश्वास नहीं करना है। तो नारायण कहते हैं कि जिनकी अस्थियां गरुड़ 10 दिन के भीतर गंगा जी में प्रवाह की जाती है, उनके न लाखों करोड़ों पाप मनुष्य के न सब हर होता, इसलिए पुत्र को चाहिए 10 दिन के भीतर माता पिता जो भी सगे संबंधी हो उनकी अस्थियां कंकर में गंगा जी में प्रवाह कर देनी चाहिए। भगवान विष्णु कहते हैं 10वें अध्याय में कि उन अस्थियों को जब गंगा जी में बहा दिया जाता है, उनके जैसे ही वो गंगा जी में अस्थियां छूटती हैं तो उनको ब्रह्मलोक में प्राप्ति करवाता है। जितने वर्षों तक मनुष्य की अस्थियां उस गंगा जल में रहती हैं, गंगा जी में रहती हैं, 1000 वर्षों तक, 1000 वर्षों तक वह स्वर्ग लोक की प्राप्ति करती है। गंगा जल की लहरों को छूने से जब पवन छूती है तो मृत को सब पाप छूट जाते हैं। भगीरथ अपने पूर्व पुरुषों के उद्धार के लिए बड़ी कठिन तपस्या से गंगा नदी को स्वर्ग लोक से इस पृथ्वी पर ले गए। गंगा जी का पवित्र जल तीनों लोकों में इसका जस गाया जाता है। जो मनुष्य पाप करके मर गए उनकी अस्थियां गंगा जी में जा जाए तो स्वर्ग लोक की प्राप्ति होती है। सब प्राणियों को मारने वाले अगर कोई अकिंचन अकस्मात एक्सीडेंटल जिनकी मृत्यु हो जाती है या विष खाकर मर जाती है, सांप आदि कांटे से मर जाते हैं, वे गंगा जी में उनकी अस्थियां जल्द से जल्द प्रवाह करने से उनको स्वर्ग लोक की प्राप्ति होती है। इसलिए 10 दिन के भीतर गंगा जी में उनकी अस्थियां छोड़ा। नैनम सिंधती सतनामी नैनम देह की पावक ना कैनम प्रज्ञान को ना शोषते मानता। गीता जी में भगवान ने कहा है कि ये शरीर तो नाशवान है, ये आत्मा अजर है। बासाक्षी जीरामी यथा विहार न वाणी देहा के नव प्राणी तथा शिखरामी ध्याय ये नामी है। जैसे मनुष्य पुराने वस्त्र उतारकर नए वस्त्रों को धारण करता है, इसी प्रकार ये आत्मा पुराने शरीर को त्याग कर नए शरीर में प्रवेश करती है। लेकिन अवश्य में कर्तव्यम कृतम कर्म सुभाष, ये जो शरीर है यही अच्छे कर्म और बुरे कर्मों को भोगता है, यही स्वर्ग का बागी होता है, यही नरक का बागी होता है। किसी को खुशी होती है, किसी को दुखी होता है, यही शरीर को बीमारी लगती है और यही स्वस्थ रहता है। इसलिए बुद्धिमान शास्त्रों में कहा गया कि हमेशा अपने शरीर की रक्षा करें, लंबी आयु की तभी कामना की जा सकती है पहले शरीर की रक्षा करें। फिर भगवान कहते हैं जो पैसा कमाया है उस पैसे की रक्षा करें, तो उसको व्यर्थ के कामों में मत लगाएं। तो कहां लगाए, माता पिता की सेवा में लगाए, दान आदि करें, जहां पर पानी की व्यवस्था नहीं है जल की व्यवस्था करें। तो गरुड़ जी ने जब पूछा कि ये माया आपके द्वारा है संसार में, तो मनुष्य जाने जाने के प्रकार के पाप होते
तो ग्रस्त लोगों में कारोबार भी करना होता है, सब कुछ करते हैं हम लोग। तो परमात्मा ने नारायण जी ने बोला कि गरुड़ अगर कहीं जल की व्यवस्था करवा दे मनुष्य, मैं तो भी उसके कई प्रकार के पापों को नष्ट कर दूंगा। इसलिए हम सबको ये व्यवस्था करनी चाहिए। आने वाले दिनों में गर्मी पड़ जाती है, पशु पक्षियों के लिए कहीं ना कहीं पानी की व्यवस्था अवश्य करनी चाहिए। अपने घरों के छतों पर या बाहर या और कहीं हम लोग सब समर्थवान हैं, तो कृपया इसके बात का ध्यान रखें। अपनी आत्मा की शुद्धि के लिए और अपने पैसे का सदुपयोग करने के लिए जल का दान अन्न का दान भी करते रहे। भंडारा नगर लंगर आदि रखते हैं उनमें संयोग कर लेते हैं, क्योंकि अन्न का दान और जल का दान कई प्रकार के पापों से दूर करता है और भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए जब भगवान प्रसन्न होते हैं तो हमें शुभ आशीर्वाद देते हैं, हमारे घर में समृद्धि आती है, ये पापों का नष्ट होता है। अवश्य में कर्तव्यम कृतम कर्म सुहास हो। तो नारायण कहते हैं कि मनुष्य का जो पाप है और जो पुण्य है बिना भोगे इस शरीर का कल्याण नहीं हो सकता। एक छोटी सी कथा है महाभारत के प्रसंग से। 18 दिन महाभारत का युद्ध चला, अर्जुन के द्वारा विषम पितामह को तीर मारे गए, तीरों की शैया हो गई, उन तीरों पर ये वो बेचारे इतना दुख दर्दनायक मौत की, इतनी तकलीफ थी कि शैया पड़ी और तीरों की शैया बनाई गई। जब युद्ध समाप्त होता था शाम को कौरव पक्ष और पांडव पक्ष दोनों पक्षों से मिलने जाते, हाल चाल पूछते थे, तो भगवान श्री कृष्ण भी उठे जाते। तो नारायण से उन्होंने पूछा कि हे केशव, हे दीनदयाल, हे सर्वांतर्यामी, आप मुझे बताएं इतनी दर्दनायक मौत मेरी क्यों हो, जबकि मैंने भी ऐसा पाप अपने जीवन में नहीं किया, आप इसका कारण बता सकते हैं, कृपया बताएं इसका निवारण करें। तो नारायण ने कहा कि मनुष्य से पाप होता है, आपसे भी ये कैसा हुआ, पिछले जन्म के जन्म आपको याद है, आप एक संत पुरुष हो, लेकिन एक जन्म को याद नहीं जब एक आप एक प्रांत के राजा थे, शाम को आप अपना रथ लेकर वापस आ रहे थे अपने नगरी में, बड़ी वेग से आपका रथ आ रहा था, लेकिन रास्ते में अजगर आपका रास्ता क्रॉस कर रहा था, लेकिन आपका रथ इतनी तेज बड़ी गति से जा रहा था कि आपका रुकना वहां पर असंभव था, तो आपने सोचा मैं एक तीर इसके लगाता हूं ऐसा कि ये एक साइड में चला जाए और मेरा रथ रात निकल जाए। आपने तीर लगाया और सही लगाया, एक पत्नी गई वो साइड में चला गया और आपसे आपका रास्ता खेल हो गया, चले गए, लेकिन जब उसको आपने पटकनी दी रात चला गया, एक तरफ झाड़ियां थी लेकिन वो अजगर झाड़ियों में जाकर फंस गया, वो निकल नहीं पाया, वहीं पर उसकी मृत्यु हो गई। मृत्यु होते होते उसने ये श्राप दे दिया कि जैसे मेरी मौत हो रही है, जिसने भी मेरा हसन किया उसकी मौत भी वैसे, जैसे आपके समय में हुआ उसका वैसे ही रहा। तो उन्होंने एक क्वेश्चन और पूछा कि नारायण इतने जन्म हो गए, तो इसका मुझे फल जो भुगतना था पिछले जन्म में क्यों नहीं मिला, इतने जन्म के बाद पिछले जन्म में क्यों मिला। तो नारायण कहते हैं ईश्वर ने कहा कि विष्णु पितामह जी, कोई भी अच्छा कर्म हम पिछले जन्मों में जैसे जन्म में करते हैं तो उसकी जागृति तभी होती है जब कुछ पुण्य कर जाता है, जैसे पत्थर से पत्थर को रगड़ते हैं अग्नि निकलती है, अग्नि तो दोनों पक्षों में है लेकिन रगड़ने से निकली, जब आप कोई पाप करते हैं तो पिछला पाप जागता है तो उसका फल भोगना पड़ता है। जब द्रौपदी का चीर हमें हो रहा था तो आप रोक सकते थे लेकिन आपने नहीं रोका, उसकी बद शीश लगी
ਨਾਲੀ ਮੇਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਨਾਲੀ ਨਾਟੀ ਕੰਮ ਨਾਲੀ ਸੇ ਯੁਗੇ ਦੁਰਗ ਲਾਸਨ ਨਾਲੀ ਕੀ ਕਭੀ ਵੀ ਨਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਜਨਮੀ ਜਨੇ ਤੋ ਭਕਤ ਜਨ ਜਾ ਦਾਤਾ ਜਾ ਸੂਰ ਜਾ ਜਨੇ ਬਾਣ ਰਹੇ ਕਾਹੇ ਕਵਾਵੇ ਨੂੰ हे संत हे महात्मन आपसे वो रोका नहीं गया तो आपको उसकी बस शेष नहीं, वो पिछले जन्म का पाप किया हुआ इस जन्म में जो जागृत हुआ तो आपको मुझे कष्ट झेलना पड़ा, लेकिन ये कष्ट भी भुगता आपने, इसके बाद आपकी मोक्ष की प्राप्ति होगी। अब मैं आपको अपने मोक्ष ले जाऊंगा, वैकुंठ ले जाऊंगा, इसके बाद आपका आना जाना नहीं होगा। इसका अभिप्राय ये भी निकलता है कि हमें तो दुख दर्द मिलता है तो हमारा पाप जागृत हुआ, आगे का रास्ता क्लियर। वैसे ही हमारे बीच में एक बहुत ही सुंदर आत्मा श्री कृष्ण कुमार कुंद्रा जी हमारे बीच में नहीं रहे, दरभंगे थे, उनके बेटा और पुत्र बधु पंडित कुंद्रा जी प्रिया कुंद्रा जी किसी प्रकार की उनके द्वारा प्रेरणा नहीं हुई, बहुत ही सेवा धन से उन्होंने उनकी की, उनका पौत्र रत्न कुंद्रा जी अपने दादाजी की सेवा करता था, लेकिन इस पवित्र आत्मा अब हमारे बीच में नहीं रही, तो उनके भाई हमारे बीच मेरे पास उनके साथ संबंध है सुशील कुमार कुंद्रा जी का, कि आप आएंगे, हमारे भाई की ऐसे मृत्यु हुई है, स्वर्गवास हुआ है, परमात्मा उनको अपने चरणों में बांधते, उनके दूसरे भाई रचनी करते आए हैं श्री शोर कुमार कुंद्रा जी, उनके लिए भी ये बहुत दुख की घटना है, परमात्मा उनको इस दुख फैलने की शक्ति दे, परिवार को भी नाम नशानी पैर पूछे जो भी नाम निर्जन मत भक्ता चित्र गायन की हम कुछ काम मिला हो, जहाँ मेरा संकीर्तन होता है कि मैं वास करता हूँ, इस पुण्य आत्मा की शांति के लिए केवल धोने के लिए मैं संकीर्तन करता हूँ, कृपया ऐसा कोई ना हो जो पीछे इस नाम का उच्चारण न करे, अपनी आत्मा की उनकी आत्मा की शांति के लिए और अपनी जीवा की सुरक्षा के लिए आइए दो मिनट का संकीर्तन करें। भजन नारायण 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 भजन नारायण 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 भजन विदा लेकर जाने जाना है। परम पिता
परमेश्वर से हम सभी यही प्रार्थना कर सकते हैं कि कुतरा परिवार को हमारे भाई साहब के जाने की जो क्षति हुई है दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। अपने पीछे दो बेटियां, बेटा, बहू, बच्चे, बड़े भाई साहब, एक कुंद्रा साहब, सुशील जी और बड़ा प्रभाव छोड़ गए हैं। मैं हुशियारपुर की समूह जथेबंदियों को बाग मंडल अन्य जथेबंदी की तरफ से और उद्योग व्यापार जथेबंदियों की तरफ से अपने पूज्य भाई श्री कृष्णमान कुंद्रा जी को अपने परिवार की तरफ से और भी सभी जथेबंदी को से उनको श्रद्धापूर्वक अर्पण करता हूँ और पतन पिता परमेश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि परिवार को वो ये दुख सहन करने की शक्ति दे। ओम शांति शांति शांति। कृष्ण जी कुंद्रा जिन्हें बचपन के दोस्त कुछ दोस्त प्यार से के कहते थे कृष्ण कुमार कुंद्रा, अपनी जीवन यात्रा पूरी कर जैसे कि हर किसी को करनी है, अकस्मात 10-15 दिन की अल्प शारीरिक समस्या के बाद प्रभु में विलीन हुए। कृष्ण कुमार जी का जन्म एक विलक्षण विभूति यानी उनके पिताजी श्री आत्माराम जी कुंद्रा के घर 23 सितंबर 1944 को हुआ और 27 फरवरी को यात्रा पूरी हुई। उन्होंने मैट्रिक के बाद इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से डिप्लोमा किया, फिर अमीचंद प्यारेलाल जालंधर के यहाँ 85 रुपए महीने पर कुछ समय काम किया और अंततः अपनी कोशिश के बल पर, लगन के बल पर, जानकारी के बल पर, कर्मठता के बल पर 1969 में इंडस्ट्रियल एरिया में अपना यूनिट आरंभ किया जो आज सोनालिका के लिए एक मेन वेंडर है। उसके अलावा उन्होंने अपना उद्योग यू बढ़ाया फैलाया कि आज भारत के बहुत से प्रदेशों में इनका उत्पाद यहाँ से जाता है। रही बात परिवार की तो इनके पिताजी की बात तो मैंने कही, उन्होंने शायद संपत्ति का वैसा प्रसार नहीं देखा अपने जीवन काल में जैसा ये सबसे कीमती संपत्ति उनको भगवान ने वरदान के रूप में दी, जैसे अशोक जी कुंद्रा साहब जो समाज के लिए, पंजाब के लिए, पूरे राष्ट्र के लिए एक बहुत बड़ा योगदान बतौर अफसर प्रशासनिक अधिकारी रहे। इनके बेटे इस समय दिल्ली में प्रशासनिक अधिकारी, सुशील जी की बेटी गगन इंडियन रेवेन्यू सर्विस में, इनके दामाद जालंधर में डिप्टी कमिश्नर, इनके दूसरे दामाद एक पीसीएस अधिकारी। ये इतनी बात नहीं है कि ये इस परिवार के हैं, बात यह है कि इस परिवार ने इतना योगदान समाज को दिया है तो कहीं कुछ होगा कि भगवान ने भी कारण देखा होगा। जिस तरह पड़ोसी के तौर पर मैंने सुशील जी को मैं 73 से जानता हूँ, कृष्ण जी को मैं 99 से जानता हूँ जब मैं उनके पड़ोस में आके रहने लगा। मैंने उन्हें कभी ऊंचे बोलते नहीं सुना, मैंने कभी उन्हें झगड़े की मुद्रा में नहीं देखा, मैंने कभी उन्हें जल्दबाजी में नहीं देखा। मैं अक्सर सुबह की सैर पे उन्हें मिला करता और 15-20 फुट पीछे ही होते थे जब दोनों हम हाथ जोड़ लेते थे और एक दूसरे को नमन करते निकल जाते। ज्यादा बात हमारी भी नहीं होती थी क्योंकि वो कम बोलने वाले थे। पंकज ने मुझे बताया कि जहाँ यूनिट में 25 आदमी काम करते और एक डेडिकेटेड वर्कर सफाई के लिए हुआ करता है, वहाँ थोड़ा भी कूड़ा करकट दिख जाए तो खुद लग जाते थे ताकि वो साफ हो जाए। इसके पीछे एक विचारधारा था
एक आदर्श था, एक सोचने का ढंग था, एक जीवन यापन की शैली थी, एक नम्रता थी। और उसी का फल है कि उन्होंने जो काम हाथ में लिया बढ़ा फूला। पंकज बता रहे थे कि कई चीजें हैं जो उन्होंने मुझे सिखाई ही नहीं, सीख जाएंगे। भौतिक रूप से हमारे स्वजन, माता हो, पिता हो, भाई हो, बहन हो, बच्चा हो, कोई भी, जो अदृश्य हो जाए वो सचमुच जाया नहीं करता। हमारे जैसे अमिताभ बोला करते हैं, ये लोग हमारे आसपास ही रहते हैं, प्रेरणा का स्रोत रहते हैं। यूं लगता है अभी इधर है, अभी इधर है। उनके आदर्शों पर चलना, यही सबसे बड़ी उनको हमारी श्रद्धांजलि होती है। और उनके बच्चे दीपिका, पूजा, अंकज और इनके परिवार बहुत ही इज्जत से, बहुत ही मधुर यादों में उन्हें बसाते हुए इन आदर्शों पर चलेंगे, ऐसी हम इस परिवार के सभी सदस्यों से पूरी पूरी उम्मीद रखते हैं। और अगर वो ऐसा करते हैं और इस तरह मेरे कहने पे चलते हैं तो उन्हें कभी नहीं लगेगा कि कृष्ण जी नहीं है, वो पास ही हैं, हमेशा पास रहेंगे। मैं आप सब की ओर से प्रभु के आगे निवेदन करता हूं कि उन्हें, उनकी उस आत्मा को जो कभी भीगती नहीं, कभी कटती नहीं, कभी जलती नहीं, अपने चरणों में विशेष विशेष स्थान दे। इस निवेदन के साथ मैं कहूंगा ओम शांत शांत शांत। मेरा वालिया साईया रखी चरना दे कोल, मेरा वालिया साईया रखी चरना दे कोल, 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 मेरा वालिया साईया रखी चरना दे कोल, मेरा वालिया साईया रखी चरना दे कोल। मेरी फरियाद तेरे दर उते और सुना तीनू, मेरी फरियाद तेरे दर उते और सुनावा केनू, और सुनावा केनू, रखी चरना दे कोल, मेरा वालिया साईया रखी चरना दे कोल।